एक ऐसा वृक्ष जहाँ पर श्री कृष्ण की बांसुरी की आवाज आज भी सुनाई देती है। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, मथुरा से 45 किलोमीटर दूर मान क्षेत्र में बंसीबट्टा नाम की जगह है जहाँ पर श्री कृष्ण जाके गायों को चराने लेके जाते थे और वहीं पर वृक्ष के पास बैठ के बांसुरी बजाते थे और अपने गायों को वापस बुलाते थे। और कहा जाता यह है कि जब हम वृक्ष के कान लगाते हैं तो वहाँ पर बांसुरी की आवाज़ सुनाई देती है। जब यह बात साइंटिस्ट को पता चली तो वह आए और उन्होंने इस पेड़ पर रिसर्च किया तो उन्होंने कहा कि इस वृक्ष में अब भी ऊर्जा है और आज भी वहाँ बांसुरी की आवाज़ सुनाई देती है। आप भी जाइए, देख के आइए। और जय श्री कृष्ण, जय सनातन।